हेलो फ्रेंड्स। तो अब हो चुकी है गर्मियाँ स्टार्ट। तो आज मैं करने वाला हूँ अपनी कार की एसी की सर्विस। तो इसका जो ब्लोअर होता है एसी का, उसे आज मैं खोलने वाला हूँ खुद ही, और उसे हम क्लीन करेंगे, क्योंकि उसको क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। टाइम टू टाइम उसे क्लीन करना चाहिए। कम से कम 1 साल के अंदर जो गर्मियाँ जब भी स्टार्ट होती है उस टाइम उसको क्लीन कर लेना चाहिए एक बारी। मैं घर पर भी उसे क्लीन करके आपको बताने वाला हूँ। आप भी अगर चाहे तो उसे क्लीन कर सकते हैं। तो मैं खोने की प्रोसेसिंग बताऊंगा। तो ब्लोअर की जो लोकेशन है आपको पता है कि हमारा जो ये डैशबोर्ड होता है, डैशबोर्ड का एक ग्लो बॉक्स है। पहले हम इसे निकालते हैं खींच के। ये आ चुका है बाहर इसका ग्लो बॉक्स। इसको हम रख देते हैं अलग। और ये देखो आप, यहाँ पे ये इसका ब्लोअर, ये देख पा रहे हो आप। एक बोल्ट ये रहा, एक इधर है, एक वहाँ पे उस साइड में, अलग अलग जगह है। ये तीनों हम खोलेंगे। इसके अंदर इसका जो प्लग आता है उसको हम अलग कर देंगे और उसे हम क्लीन करने वाले। तो मैं खोने वाला हूँ ये। दोस्तों, हमारी कार का एसी का जो ब्लोअर है उसे साफ़ करने का एक फ़ायदा ये होता है कि हमारी जो कूलिंग कोयल होती है उसकी जो लाइफ है वो भी बढ़ जाती है। क्योंकि ये देखो ये कितना गंदा हो चुका है, देख रहे हो आप। और ये गंदा होने के साथ साथ इसकी जो गंदगी होती है, डस्ट वगैरह होती है, ये आगे भेजता रहता है हमारी कूलिंग कोयल के ऊपर, चिपक जाती जाके और वो ब्लॉक हो जाती है। और इसको साफ़ करने के बाद में इसका जो एयर फ्लो है वो भी बढ़ जाएगा। तो ब्लोअर को साफ़ करने के लिए हम लेते हैं एक शैम्पू का पानी बोतल के अंदर और इस पर कर लेते हैं स्प्रे। पूरे के ऊपर हम स्प्रे कर लेंगे ये बारी। दोस्तों, जो मैं स्प्रे कर रहा हूँ इसके साथ में देखो गंदगी भी छोड़ के जा रही है। हम जैसे जैसे इसका शैम्पू का पानी इस पर स्प्रे कर रहे हैं वैसे वैसे इसको डस्ट है लगी हुई, ये भी साथ में निकल रही है। स्प्रे करने के बाद में हम एक से ब्रश लेते हैं। मेरे पास आज छोटा ब्रश नहीं है, हम इसे से क्लीन करने वाले हैं इसको आज। तो अगर दोस्तों आप भी चाहे तो घर पे एसी का जो ब्लोअर है इसे आप साफ़ कर सकते हैं बहुत आसानी से, ताकि आप जो एसी का एयर फ्लो है ये बढ़ जाएगा। शैम्पू लगाने के बाद में हम इसे ब्रश से साफ़ कर देते हैं और उसके बाद में हम इसको पानी से धोने वाले हैं। पानी से धोने के बाद में इसकी जो कंडीशन है आप देख पा रहे हो, बिल्कुल नया जैसे आता है एसी का ब्लोअर वैसे हो चुका है। इसको डस्ट वगैरह बिल्कुल भी नहीं है अभी। तो अब हम इसको 10-15 मिनट के लिए धूप के अंदर सुखाने के लिए छोड़ देंगे और फिर उसके बाद में हम इसको वापस लगाएंगे अपनी जगह। अगर आपका जो एसी का ये जो ब्लोअर है उसको क्लीन कर लेते हो तो आपको इसके अंदर 2-3 आपकी जो प्रॉब्लम है वो कार की एसी की सॉल्व हो जाएगी। एक तो ये इसका जो हवा का एयर फ्लो है वो बढ़ जाएगा। एक जो आप जब भी एसी ऑन करते हो उस टाइम आपके जो डैशबोर्ड के अंदर आपको वाइब्रेशन फील हो रही है, वाइब्रेशन बढ़ जाती है, वो बिल्कुल बंद हो जाएगी। क्योंकि हमारा जो ये ब्लोअर होता है उसके अंदर कचरा फंस जाता है आके फिल्टर से होते हुए, तो इसका जो अलाइनमेंट है वो बिगड़ जाता है और ये वाइब्रेशन करने लग जाता है। तो इस टाइम जब भी आप एसी चलाते हो और वाइब्रेशन आपको अगर फील हो रही है तो आपकी कार का जो ये ब्लोअर है उसको आप क्लीन कर लेना है और आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। ब्लोअर को क्लीन करने के बाद में अब हम इसको वापस लगा देते हैं अपनी जगह। ये इसके जो 3 पेच हैं देख रहे हो आप, इसके साथ में 3 पेच आते हैं। तो दोस्तों, ब्लोअर इसका लग चुका है, देख पा रहे हो। अगर आप भी कभी इसको क्लीन करना चाहो तो एक तो देखो ये पेच आपको दिख रहा है, ये एक इधर है और एक ये आपको फ्रंट में इधर दिखने वाला है, ये रहा।
ये दिख रहा है। ये तीनों निकालने के बाद में इसका जो ब्लोअर है ये बाहर आ जाएगा। और अब हम इसको एक बार चालू करके देखते हैं। तो दोस्तों ब्लोअर को क्लीन करने के बाद में एक बार हम इसको पूरी स्पीड के अंदर इसका जो एयर फ्लो है उसको साफ करें। एयर फ्लो को हम चेक करते हैं एक बारी। ये देख रहे हो आप, इसकी फुल स्पीड है। तो और आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही। ये देखो आप बिल्कुल यहाँ पे जाके चेक कर सकते हो, बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रही। इसका जो वाइब्रेशन फील है बिल्कुल भी नहीं हो रहा है क्लियर करने के बाद में। तो दोस्तों आपको जब भी लग रहा है कि आपका जो एसी का एयर फ्लो है वो कम आ रहा है और आपकी कार का जब भी आप एसी चलाते हो उस टाइम आपकी कार का जो डैशबोर्ड के अंदर से आपको वाइब्रेशन फील हो रही है, वाइब्रेशन आती है या नॉइस आती है किसी भी एसी चलाने के बाद में, तो आपका जो एसी का ब्लोअर है उसको आप ज़रूर साफ़ कर लें। उसके बाद में आपकी जो नॉइस है जो भी आ रही है एसी चलाने के बाद में वो बिल्कुल भी नहीं आ रही है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आप हमारी वीडियो पे नए हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।